गाइस, अरिन के पास एक कमाल का साइबर ट्रक है। हर टाइम अरिन उसके साथ खेलता रहता है। वो पूरा दिन अपना साइबर ट्रक लेके खेलता ही रहता है और पूरा दिन चलाने के बाद अचानक उसके कार से धुआं निकलने लगा। भैया, मेरा साइबर ट्रक खराब हो गया। लेकिन ये तुमसे खराब कैसे हुआ? मैं इसको चला रहा था और अचानक से चलते चलते धुआं उड़ गया। अच्छा, तो इसको तो ठीक करना ही पड़ेगा। तो चलो इसको ठीक करते हैं। लेकिन देखो देखो, लाइक करना भूल गए। जल्दी से लाइक कर दो, देखो कितना मजा आता है। चलो इसको खोल के देखते हैं आखिर मांजरा क्या है। अरे यार, इसका रिसीवर तो जल के काला हो गया। गाइस, मेरे पास एक नया रिमोट कंट्रोल और एक रिसीवर है। मैं इसका पूरा कनेक्शन कंप्लीट करता हूँ। अगर आपको 100 साल जिंदा रहना है तो वीडियो को लाइक कर दो। और गाइस, इसका पूरा कनेक्शन लगभग कंप्लीट हो गया है। अभी इसका ऊपर का ढक्कन लगा के तीनों स्क्रू टाइट कर लूंगा। अभी ये कार चलता नहीं है, दौड़ता है।